हे वेलकम वेलकम। क्या हाल है अजीज़म, कैसे हो मेरी जान? ठीक ठाक, खुशबाश, मज़े में। भाई सीन तो ख़त्म ही नहीं हो रहे। मतलब एक चीज़ बनवाता हूँ, दूसरी चीज़ सर पे आ जाती है, फिर एक चीज़ बनवाता हूँ, फिर अगली चीज़ सर के ऊपर होती है। मतलब ये अजीज़म कौन सा गुस्सा, अजीज़म क्या गुस्सा है, क्यों गुस्सा निकाल रहा है जान? तुम चिल लो, दुनिया जाए तेल लेने, तुम चिल लो। जब तुम गुस्सा करते हो हमारा पैसा जाता है, पैसा जाता है। यार सीन ऐसे हैं कि अभी जो है हम जा रहे हैं गाड़ी के सस्पेंशन का काम करवाने के लिए, क्योंकि मैंने काफ़ी देर से गाड़ी चला ली। अभी कुछ चूँ चा ची ची चिक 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 की आवाज़ें आ रही हैं गाड़ी में, काबिल बर्दाश्त हैं, लेकिन अगर मैं इसको चलाता रहा तो बाद में जाके काबिल बर्दाश्त भी नहीं होंगे, तो बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करेंगी। तो मैं सोच रहा हूँ सबसे पहले इसको जाकर मैकेनिक को दिखाते हैं कि भाई इसका एक्चुअल मसला है क्या। छोटा मोटा अगर इशू होगा तो फ़ौरन ठीक करवा लेंगे, वैसा लगता नहीं, क्योंकि वो जितने भी मैकेनिक हैं पूरा दिन खा जाते हैं। उसको जाकर पहले चेक करवाते हैं कि इशू है क्या। आवाज़ें आ रही है गाड़ी में से अजीब वगैरह थी ना, जब गाड़ी स्ट्रेट रोड पर भी जाएगी ना, घड़ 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 की आवाज़ें आ रही होंगी। खड्डे जब मुँह में पता ही नहीं लगेगा। अगर मैं हल्का सा ब्रेक प्रेस करता हूँ ना तो आवाज़ें बंद हो जाती हैं। जैसे ब्रेक से पाँव उठाऊँगा तो घड़ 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 की। ब्रेक पैड का इशू नहीं है, होता आप बोलोगे पैड टकरा रहा है, नहीं। वो तो मैं ऐसे ही जब पैर देता हूँ तो शायद वजन पड़ता है तो आवाज़ें बंद रहती हैं, वरना स्मूथ रोड पे गाड़ी जा रही थी ना, टक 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 गड़ गड़, जैसे पता नहीं इसके कहीं बोलजंड वोलजंड क्या कहलाता है, वो कहीं ख़राब हो गया है। अब वो क्या है, क्या इशू है, चलते मैकेनिक के पास, वो बताएगा क्या इशू है। मौसम चेक करें बॉयज, हाय हाय। इस मौसम में शाम की हो रही है, कराची की शाम ऐसे मशहूर है। लोग पता है कि अपने मतलब समवन स्पेशल के साथ घूम रहे होते हैं, समवन स्पेशल, और मैं पता है किसके साथ घूम रहा हूँ? अस्सलाम वालेकुम। मैं इसके साथ घूम रहा हूँ। ये जिंदगी आ गई है हमारी, देखो यार। टायर अभी साफ करके आया हूँ और ये देखो पूरा झील बना हुआ है इधर हमारा यार, बेड़ा गर्क हो जाएगा यार। कवों का स्विमिंग पूल, कवो एंजॉय करे, एंजॉय कवो एंजॉय, क्या याद रखोगे तुम भी। ऐसे रोड होंगे तो ऑब्वियस सी बात है सस्पेंशन क्यों नहीं खराब होंगे, आप बताओ। आवाज़ें आ रही है आपको? मैं भी सुनवाता हूँ गड़गड़ की आवाज़ें, शायद सुनिएगा, ये आवाज़ आ रही होगी यार। कैमरे में पता नहीं वो माइक में रिकॉर्ड हो ना हो। चले जी, हम पहुंच चुके हैं सस्पेंशन वाले के पास। यहाँ से मैंने 1 साल पहले काम करवाया था अपने सस्पेंशन का, और अब मैं यहाँ आया हूँ। मैं ढूंढ रहा हूँ, मुझे एड्रेस भी नहीं मिल रहा था। मैं तुम्हें दिखाता हूँ मैं किसकी बात कर रहा हूँ। ये रहा मक्की आटोज। ये आ रहा लड़का सामने, वो मौलवी का दाढ़ी वाला जो कहता मेरी वीडियो नहीं लेना, वो मेरे को देखेगा डांटेगा। वही तो तुम्हारे वाक्य में पीछे पड़ा, वही बोला वो बंदा आएगा, वही बंदा इधर बैठा हुआ, इसका भाई चला गया जिसकी वीडियो तुमने बनाई। मौलवी तो नहीं बैठा हुआ, मौलवी डांटेगा मेरी वीडियो नहीं। क्या हाल है, कैसे हुआ? ठीक है, मजे में यार। वो किसी को भेजो सस्पेंशन चेक करवाना है, आवाजें आ रही हैं। तला बैठा हुआ होगा ना? हाँ, तला को भी ऐसे ही। तेरा लड़का है ना? लड़की थोड़ी आएगी। नहीं, वो मौलवी तो नहीं है, उसने बोला मेरी शादी हुई थी, मैंने तब भी। ये हमारी जान तला भाई, बड़ा बेहतरीन बंदा है भाई, कॉर्पोरेट वाला। बंदों की तारीफ करे, काम का पता नहीं, काम मैंने करा, काम भी अच्छा है। अस्सलाम वालेकुम, अरे क्या हाल है, कैसे हो? ठीक हो? अल्लाह का शुक्र है भाई, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह जान। छोटा सा मसला आ गया यार। बताओ क्या मसला आ रहा है? चलते हुए गाड़ी घड़ की आवाजें कर रही है। वैसे खड्डे जम्मू में सही है, फिर खड्डे जम्मू में घड़ आवाजें कर रही है, लेकिन जब मैं हल्का सा ब्रेक दबाता हूँ ना, शायद लोड पड़ता है या फिर आवाजें खत्म हो जाती है। चेक करनी पड़ेगी चला के। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, चेक करो भाई। चले भाई, तला भाई बैठ चुके हैं हमारे रिदम पे। मैं इंतजार करूं, रिक्शा पकड़ के पीछे आऊं? रिक्शा पीछे बैठू? अच्छा पीछे बैठू, पीछे बैठू। ओके। मैं रिक्शा पकड़ रहा था, अबे मुझे लगा रिक्शे पे आना है। हमारा तो वजन ही है, तो क्या पता चलेगा कि आगे क्या है क्या नहीं, मेहरान थोड़ी है। नहीं नहीं, अबे भाई ये लड़का है, ये तो यकीन मान मुर्दे को देख के बता दे किस गम में मरा है ये। अच्छा, तभी तो तला बोलते हैं इसको। कौन तला? ये तो नहीं बोलना था कौन तला। क्या घुमाई थी? ये आवाजें आ रही हैं? शीशे बंद। तनवीर भाई वही है, हाँ? ऐसा बज रहा है इसका, खर खर। अबे जानी, मैंने अभी काम करवाया। क्या काम करवाया भाई? मैं आपको दिखाता हूँ, वीडियो में स्पॉन्सर वीडियो थी वो। क्या काम करवाया? उसने ना खाली प्रेस करके दे दी, मुझे लग रहा है वही खराब हुआ है, बाकी भाई प्रेस करके दिया तो बूट वूट किस चीज की आवाज आ रही है तला भाई? ये वैसे क्या चीज, किस चीज की आवाज है? सस्पेंशन इसका खड़क रहा है। नहीं, सस्पेंशन में क्या कैंचे वेंचे, ये स्टीयरिंग बक्सा वगैरह खड़क रहा है क्या? वही जो सामान इससे पहले सब खुला था। अबे नहीं यार, तला नहीं हो सकता ऐसा यार, तला इतना सा अभी अभी करवाया जानी, 6 महीने भी नहीं हुए, 6 महीने भी नहीं हुए। मैं वीडियो दिखाऊंगा तुम बोलोगे वाकई सही कह रहा है।
तुम्हारा तो काम बहुत अच्छा था, तुमसे करवा के गया था। तनवीर भाई सस्पेंशन का ही काम बता रही है गाड़ी अभी। सर ये आवाज़ आ रही है भाई, गाड़ी को उठवाते हैं, सही है, हाँ चेक कराते हैं क्या चीज़ पंगा कर रही है, क्या पूरा पंगा कर रहा है या कोई एक चीज़। हाँ मुझे चेक करके एस्टीमेट बताओ क्या सीन है, तेरा जान रगड़ने का ख्याल करना। इसीलिए ऊपर से ले रहा हूँ। हाँ बस बिस्मिल्लाह। बोलो तो उतर जाऊं मैं। तुम्हारा उतरने से क्या होगा? रिवर्स करवाओ ना उस्ताद, आने दे, कम बैक कैमरा किस बात का? भले नीचे है लेकिन कुछ दिखाता है। चला भाई, गाड़ी बंद हो गई भाई। आ रही है डग डग? हाँ ये डग डग आ रही है। चला तुम तो बेइज्जती कर रहे गाड़ी के हो। अंदर ये घोड़ा बनाया था कटक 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 वाले नहीं उससे नहीं आता, चेक कर रहा है ये लड़का, अभी बताता है मैं क्या सीन है। अबे यार तो बहुत टाइम, पूरा सस्पेंशन खुलेगा यार, है ना? प्रॉपर बनेगा हर एक। यार मुझे लग रहा था देखो खड्डे जम आवाजें नहीं आ रही, चलते भी आवाजें आती, मुझे लगा हल्का फुल्का काम होगा। खड्डे जम पे पता है कब आती है? जब आपका वो बिल्कुल फारिग हो जाता है ना, तो कैंची आवाज। फिर वही गाड़ी में कैंची के बुश के अलावा सिर्फ कुछ भी काम नहीं हुआ होगा, सिवाय कैंची के बुश चेंज हुआ, कुछ भी ऊपर नहीं लगाना, उठा के नहीं देखना, जरूरत ही नहीं है। श्योर सिर्फ कैंची के बुश डले हुए गाड़ी में बस, और ज्यादा करेंगे तो सिर्फ बॉलजेंट प्रेस करें। गाड़ी नहीं उतरी इसकी, गाड़ी उतरी है, नहीं उतरी। मैं जान रिकॉर्डिंग है मेरे पास। गाड़ी उतारी तो फिर स्टीयरिंग आवाज क्यों कर रहा है? गाड़ी पूरी उतारी है, हर एक चीज खोली है। बताओ ना फिर स्टीयरिंग क्यों बज रहा है? यही तो मैं हैरान हूँ ना, मुझे लगा था काम आना नहीं चाहिए था, उसने मेरे सामने पूरी गाड़ी उतारी तो कहते पहले मैंने काम करके दिया था। तुम्हारा काम, कितना टाइम चला वो? तुम्हारा काम तो लाजवाब था माशाल्लाह। कितना टाइम चला? वही साल से ज्यादा चल गया होगा यार, ज्यादा चला होगा। हाँ उसके बाद वो तो मेरे पास स्पॉन्सर वीडियो आई थी, मैंने बोला ऐसी दिखा के आ जाता हूँ। कराची से पंजाब वाली जो गाड़ियाँ चल रही हैं सब रेंटा कार वाली, सब इधर ही आ रही है मेरे पास। अब इस पे क्या खर्चा आएगा? कितना टाइम लगेगा? और टाइम कितना खर्चा आएगा? जैसे बनेगा तो पूरा सस्पेंशन बनने में कितना आता है? दोबारा काम होगा। कितना आता है बनने में पूरा इसके? भाई इसके ऊपर एक्सेल में तो श्योर नहीं है। तुम्हारे से जो है पूरे 10,000 रुपये खर्च होंगे, पूरे तुमसे। भाईजान नीचे उधर गया, बहस भी की, लेकिन रेट कम नहीं हो रहा, 10,000 रुपये फाइनल रेट दिया उन्होंने, लेकिन अभी नहीं होगा। कह रहे मलिक साहब आपको आना पड़ेगा, कोई 4 घंटे लगेंगे, तो आप सुबह में आओ या ऐसे टाइम आओ कि हम आपको 4 घंटे दें, तो आप ये ना बोलो करें जल्दी करो। तो अभी जो है ना मेरे पास 4 घंटे नहीं है कि मैं यहाँ रुकूँ, मुझे कहीं जाना भी है, तो हम टाइम निकाल के आएंगे। जब तक आप मुझे बताओ, अगर कोई और हो सकता है तो मुझे बताओ सेटिंग। सीट इतनी आगे की है। चलो भाई पोस्टर ऑन करो। सस्पेंशन तो उन्होंने मुझे बताया 10,000 रुपये का खर्चा हो रहा है। कोई सस्ता वाला बंदा है तो मेरे को स्पॉन्सर दिलाओ। कहाँ रह गए स्पॉन्सर? मलिक साहब इतने सब्सक्राइबर है, मलिक साहब हम तुम्हें चाहते हैं, घंटा चाहते हो, स्पॉन्सर करवाओ मलिक साहब के। मेरा बंदा बैठा हुआ है, जाओ काम करा। मलिक साहब मैं जानू पैसे जाने, आप काम करवा के आ जाओ, फिर आएगी ना चस, मजा आएगा। समझ रहे हो बात? भी हो तो क्यों खत्म नहीं हो रहे? तो फिर अपना व्लॉग यहाँ एंड करते हैं। आपने देखा कि हम कहाँ ख्वारिंग करके आए हैं भाई। सस्पेंशन का काम आया हुआ है। अभी मैंने उससे बात की, वो फाइनल 10,000 रुपये मुझसे मांग रहे हैं कि मलिक साहब आपका पूरा हम नीचे का बक्सा उतारेंगे, स्टीयरिंग बॉक्स में से पता नहीं कहाँ से उनको आवाज़ें आती हैं, हमें तो कुछ समझ नहीं आता। खैर वो कह रहे यहाँ से आवाज़ आ रहा है, नीचे से आवाज़ आ रहा है, तो हम 10,000 रुपये लेंगे, पूरी गाड़ी आपको फाइनल करके दे देंगे। अब आप लोगों की नज़र में कोई अच्छा सा है तो बता दो, कोई स्पॉन्सर करवा दो, तो चस आ जाएगा, हम उसका व्लॉग बना देंगे, लोगों को नंबर दे देंगे कि भाई मैंने अपनी गाड़ी करवाई, आप भी वहाँ से करवा सकते हो, कुछ हमारा भी फ़ायदा करवाओ। क्या चाह रहे तुम लोग? वैसे यार एक बात है, माशाल्लाह ब्लैक इंटीरियर चस करा रहा है, देखो माशाल्लाह, ओए ब्लैक इंटीरियर, मज़ा, फुल मज़ेदार लग रही है माशाल्लाह से गाड़ी यार। बस एक चीज़ की कमी है, सीट बेल्ट मैंने बहुत जल्द चेंज करना है, वो भी हम इंशाल्लाह कर लेंगे। अपना काम में बिज़ी हूँ, यहाँ से फ्री हो जाऊँगा तो फिर ज़रूर सीट बेल्ट चेंज करेंगे, बहुत कुछ करवाना है, तो जुड़ा रहिएगा। ख्याल रखिएगा अपना। इस व्लॉग को मैं यहाँ एंड कर रहा हूँ, ठीक है? फिर चलते हैं, ठीक है? बाय दीज़ाम, बाय। आई लव यू ऑल। आप सबको था मैं, ये किसी एक इंसान के लिए नहीं है, ये आप सब लोगों के लिए, जो लोग मुझसे मोहब्बत करते हैं, जो वीडियोज़ को पूरा देखते हैं, उन सबका दिल से शुक्रिया। आई लव यू all I love you all. Okay, bye. Allah Hafiz.